ओके, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. नाउ एवरीवन विल जॉइन योर हैंड्स, क्लोज योर आईज. टुडे वी विल डू, गुड मॉर्निंग, टुडे वी विल डू इंग्लिश प्रेयर. एवरीवन क्लोज योर आईज. ओ गॉड हेल्प अस, म्यूट योर सेल्फ, हेल्प अस टू बी गुड, to do to others as we should, not to hate but to love, send us peace from above. Now slowly open your eyes, slowly. Fast. Stretch your eyes, face, neck, body. How do you feel? Hot. Second time. Slowly. Fast. Stretch your eyes, face, neck, body. How do you feel? Hot. Wonderful. So today we are going to write small letter G. So before writing that, we will do phonics song. Are you ready for the phonics song? All of you are ready? Yes. So come on, let's start. A is for apple, apple. B is for ball, ball. C is for cat, cat. D is for dog, dog. E is for elephant, elephant. F is for fish, fish. G is for gate, gate. H is for house, house. I is for igloo, igloo. J is for juice, juice. K is for kite, kite. L is for lion, lion. M is for monkey, monkey. Mitrash, mute karo beta. N is for nose, nose. O is for octopus, octopus. P is for peacock, peacock. Q is for queen, queen. R is for ring, ring. S is for sun, sun. T is for telephone, telephone. U is for umbrella, umbrella. V is for van, van. W is for wash, wash. X is for box, box. Y is for yellow, yellow. Z is for zoo, zoo. Very good. Mitraj? Come on, Mitraj, call your mama, please. Mitraj. Mitraj, mama ko bulao to. Mitraj, unmute karo aap. And call your mama. Beta, mama ko bulao.
So today we are going to write letter G. Yes, ma'am. मैम ये मित्रा जो है ना स्क्रीन शेयर कर रहा है, ऐसा सब कुछ कर रहा है. कल भी स्क्रीन पे वो लिख रहा था, तो आप उसको बोलो कि मोबाइल को टच ही नहीं करे. ओके मैम, ओके मैम, सॉरी मैम. हाँ, स्क्रीन शेयर कर दी थी कल, मोबाइल वो लिख रहा था पीपीटी पे, तो पूरा डर्टी हो रहा था अपना. तो उसको बोलो कि टच ही नहीं करना है, सिर्फ अनम्यूट ही करना है जब बोले. ओके मित्रा, ओके ओके मैम, okay, now mute yours. Okay, so today we are going to write letter G, small letter G. Before starting, let us learn some new words starting from letter G. Now, who is she? Kya hai ye girl? Girl. Kya hai? Girl. Next is grapes. Grapes. You know grapes kitne colors ki hoti hai? There are two types of grapes. One green color and other this one black color. Then gift. Is baar hum logon ne gift wrapping ki thi na? So gift. Next is glass. Glass. Then goat. Goat. Again we will revise it. Girl. Grapes. Gift. Glass. Goat. Rachit, this is not a page, beta. कौन सा पेज है? बेटा अभी मैंने आपको कुछ बोला ही नहीं है बुक निकालने के लिए. नाउ एवरीवन विल टेक आउट विंग्स वर्कबुक. विंग्स वर्कबुक इन दैट पेज नंबर 50. विंग्स वर्कबुक. Take out your pencils, erasers. Ready with your book, all of you. Harshali, today I am going to remove you now. Harshali Jain. Where is your uniform? Shall I remove you from the class? Okay, now, first of all, we will discuss date. Today's date. Yesterday it was 7. And today it will be... Avyan will tell me. Avyan, yesterday it was 7th. Avyan? टीचर आपसे पूछ रही है. अभी यस्टरडे 7 डेट थी, तो आज कौन सी डेट होगी? आज की डेट बोलो. आज की डेट, हाँ, कल 7 थी ना. तो आप बोलोगे कल 7 था ना बेटा, तो आज क्या आएगा? 7 के बाद क्या आता है? 7 8 8. सो कल 7 थी तो आज 8 है. वेरी गुड. Now mute yourself. Now, Dhyan will tell me. Dhyan, which month is going on? And have I told you to write? No. Koi likhega nahi abhi.
तो फिर क्यों लिख रहे हो? कोई नहीं लिखेगा. पिया यू आर ऑल्सो राइटिंग. स्टॉप राइटिंग एंड पे अटेंशन. इट्स ओके बेटा. तो नाउ कम ऑन, टेल मी व्हिच मंथ इज गोइंग ऑन. कौन सा मंथ चल रहा है? ऐसा होता है फिर मम्मी के सामने देखने पर. एथ मंथ चल रहा है. कौन सा मंथ चल रहा है? सितंबर है, अक्टूबर है, कौन सा मंथ है? अब मम्मा के सामने मत देखो. जब मैम करवाती है एवरी डे, दैट टाइम यू नीड टू राइट इट. यू वांट टू फिनिश योर वर्क. और फिर पूछोगे फिर नेक्स्ट ईयर क्या करोगे आप? वर्क तो फिनिश कर पड़ो. पर बेटा जब मैम पढ़ा रही है, जब कुछ सिखा रही है, तब सीखना है. फिर बाद में लिखने के लिए एक बहुत सारा टाइम देती है ना मैम. Come on now, tell me. September chal raha hai ki October chal raha hai? Which month is going on? September. September khatam ho gaya. Now it's October. Okay? October chalta hai. Yes, now don't write it. Pay attention over here. And October is the 10th month of the year. October is the dhyan. Is the 10th month of the year. And which year is going on? Ayansh will tell me. Ayansh, which month is, which year is going on? Ma'am? Yes. September is. Ayansh, tell me which year is going on? Bol. 20. 2020. Very good. So everyone will write today's date. 8. Yes, beta, very good. 8-10-2020. Everyone will write today's date. 8-10-2020. Now, I will show you how to write letter G. We will start from the blue line. First, we will write. C. C banana hai. Fir standing line till the bottom red line. And then little curve. Pehle C jaisa banana hai. Fir blue line se, first blue line se standing line. Aur fir aise. कर्व, नीचे की रेड लाइन को वो कर्व टच होना चाहिए. ओके, सो नाउ एवरीवन विल स्टार्ट ट्रेसिंग द लेटर. फर्स्ट यू नीड टू ट्रेस द लेटर. Start writing, write date, trace the letter, write it in a good handwriting. बेटा ये जो दो ब्लू लाइन है ना, फर्स्ट ब्लू लाइन और सेकंड ब्लू लाइन दिखी है आपको? ना हाँ,
तो वहां पे हम लोग स्मॉल सी लिखते हैं ना, वैसे पहले सी लिखो. ओके दो ब्लू लाइन है ना, दो ब्लू उसमें सी लिखो. लिखा सी जैसे लिखा, बराबर. अभी जो ऊपर की ब्लू लाइन में सी है ना, वहां से स्टैंडिंग लाइन करो नीचे. हाँ स्टैंडिंग लाइन नीचे की तरफ. ओके नीचे जो रेड लाइन है ना वहां तक, और फिर थोड़ा सा ऐसे कर्व करो, थोड़ा सा उसको मोड़ना है लाइन को. देखो स्टैंडिंग लाइन करके थोड़ा सा जे लिखते हैं हम लोग, जे की तरह ऐसे थोड़ा मोड़ना है उसको. पता चला? ठीक है, पता चला आपको? हाँ नहीं समझ में आए तो आप वापस पूछ सकते हो. ओके बेटा ऊपर जो दिया है वैसा सेम नहीं लिखोगे तो चलेगा. ओके सेम जो ऊपर ट्रेसिंग करने के लिए दिया है ना वैसा सेम नहीं होगा तो चलेगा. रिदम व्हाट आर यू डूइंग, ड्राइंग क्यों बना रहे हो अभी? रचित वेरी गुड. रिदम स्टार्ट राइटिंग लेटर जी, कम ऑन फास्ट. अब तो फटाफट फिनिश करके मैम को दिखाते हो ना, तो कम ऑन. आई एम वेटिंग, कब से वेट कर रही हूँ कि रिदम कब मुझे दिखाएगी. Come on, write fast. Drawing पसंद है. हाँ, drawing पसंद है तो drawing बाद में करना है. मैम थोड़ी पूरे दिन आपके साथ रहती है. तो क्लास नहीं अटेंड करनी है मैम. मुझे तो फिर एक काम, तो फिर स्कूल आ जाओ. ठीक है, स्कूल में फिर इससे भी ज्यादा टाइम आपको बैठना पड़ेगा. कनिका वेरी नाइस. द्विजा वेरी गुड. अक्षत ओके वेरी नाइस वेरी गुड. यू नीड टू कंप्लीट फुल पेज, राइट इट फास्ट. नक्शे चलो बेटा स्टार्ट करो लिखना. Ruhi, very nice. You all are completing very fast. Very good. Huh?
Aishali Jain, have you started writing? रूही आपने कल क्लास अटेंड नहीं किया था? मुझे बीमार थी। बीमार हो गए? क्या हो गया? बीमार। अब आप अच्छे हो ना? अब अच्छा फील हो रहा है? ओके, वेरी गुड। कम ऑन नाउ, म्यूट कर दो बेटा। Forum, very good. Nivan, very nice. Kian, oh, very nice, beta. Very good. Ma'am, where are you? I don't see you. Bas, ab dikhi? Na, ab dikhi, ma'am, ab. Prajal, very good. Areva, Yuvan is also writing. Very good, Yuvan. आयश आप मुझे दिखा रहे हो क्या? बुक शो इट प्रॉपरली। बुक उल्टी पकड़ी है। ओके, वेरी गुड, वेरी नाइस आयश। Ayash, mute yourself. Ayash, mute yourself. Devanshi, very good. Thank you.
रिदम लिख लिया बेटा आपने? अच्छे से लिखो, ठीक है? आपकी बुक मैं देखने वाली हूँ आज। ओके बेटा, लिखो अच्छे से, ठीक है? कम ऑन गर्वी, क्या हुआ गर्वी? व्हाट हैपेंड? कम ऑन, स्टार्ट राइटिंग। कमान पिया, वेरी नाइस। वेनेसा, ये कौन सी बुक में आप लिख रहे हो बेटा? हमें विंग्स वर्क बुक में लिखना था। मुझे टाइम होता, मुझे बोल, ये वाली बुक मुझे मूड लगा, मूड नहीं था, मुझे मूड नहीं था उसके लिए मैंने इसमें नोट दिया। अच्छा, तो एक काम करो, आप स्कूल आने का मूड है? आप स्कूल आने का मूड है ना, तो मैं उसमें नोट दूंगी। ऐसे थोड़ी चलता है। आज तो मेरा मूड है कि मैं वेनेसा को है ना डांटू, तो चलेगा? आज मेरा ऐसा मूड है कि मैं आज वेनेसा को डांटू, चलेगा? चलेगा, चलेगा, चलेगा। जो भी उसमें लिखा, उसमें लिखा है, इसी बात की ना बेटा, ऐसे लिखने से। हर्षा लिंगोले, वेरी नाइस। मैम, हर्षा लिंगोले को बैकवर्ड काउंटिंग बोलना है। उसका पूरा पेज कंप्लीट हो गया है ना? ओके हर्षाली, कम ऑन स्टार्ट। कंप्लीट हो गया है, चलो ठीक ठीक बोलो। 10, 9, 8, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Very good, wonderful, very nice. Thank you, ma'am. Very good. Okay. So